Now listen, after doing all the experiments that is which are done by the Mendel for the genetics field, ठीक है, तो उसमें जो हम लोगों ने अभी तक पढ़ा कि उन्होंने कुछ स्टेप्स फॉलो किए, कुछ स्टेप्स फॉलो करते हुए उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए, 7 करेक्टरिस्टिक फीचर्स लिए थे मेंडल ने, ठीक है, जो प्लांट्स हैं हमारे, जो पी प्लांट है जिसको उसने चॉइस किया, तो उन्होंने उसके ऊपर 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स नोटिस किए। वो 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स के साथ नेक्स्ट जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए, वो सारे एक्सपेरिमेंटल स्टेप्स जो थे, मतलब जो एक्सपेरिमेंट्स के कंक्लूजन्स जो थे, स्टेप्स नहीं, स्टेप्स हम पढ़ चुके हैं, जो एक्सपेरिमेंट के कंक्लूजन्स थे, दे वर ऑल हेडेड अंडर द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस। ठीक है, मतलब क्या है कि जितनी कंक्लूजन ड्रॉ हुई उनके एक्सपेरिमेंट्स से, ठीक है, दे वर ऑल हेडेड अंडर द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस, राइट। सो बिफोर स्टडिंग द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस, फर्स्टली वी शुड स्टडी द 7 करेक्टरिस्टिक्स दैट वर गिवन बाय मेंडल फॉर हिज एक्सपेरिमेंट, दैट इज द करेक्टरिस्टिक्स दैट ही हैड स्टडीड, ठीक है, ही हैड स्टडीड फ्रॉम द पी प्लांट, जो उन्होंने स्टडी किए, तो वो 7 कंट्रास्टिंग करेक्टर्स, आपको याद है आपने फर्स्ट क्वेश्चन में लिखा था दैट वाई ही बेसिकली प्रेफर द पी प्लांट, दैट इज बिकॉज ऑफ द 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स, है ना। तो वो 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स है कौन से, उसके लिए आपको एक टेबल बनाना है। दिस इज यू आर टू लिस्ट द 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स आउट हियर। द 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स अलोंग विद इट्स डोमिनेंट एंड रिसेसिव एक्सप्रेशन, ठीक है, डोमिनेंट एंड रिसेसिव एक्सप्रेशन के साथ हमने 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स लिखने। सो सबसे पहले वी नोट डाउन द करेक्टर, ओके, यू मेक अ टेबल ऑफ 3 कॉलम्स, this is a table of 3 columns in which we will be writing number 1 character, number 2 its dominant feature, dominant maine bataya tha, what is dominant means that which gets expressed, okay, and then is a recessive feature which is less seen in a population, and this is which is gets suppressed, right. So there are 7 contrasting features for the 7 contrasting features for the pea plant. We are writing these 7 contrasting features only for the pea plant, okay. So this is for the pea plant, we have to enlist, okay, make the columns a bit broader because you will be writing the genotype as well as phenotype both in this. What is genotype and phenotype, I'll tell you. So 7 features, number 1, starting with the number 1, that is the stem height. Stem height. Stem height, if dominant, that is more in a population seen are the tall plants, that is having the tall height, and lesser are seen with the dwarf height, the plants having the small height, short height, dwarf plants. Okay, leave some space here. That is after the word, that is we have to write the genotype there, okay, so leave some space along. Second feature is that of the seed pod and then the flower, okay. So the second feature are 2 features from the seed category. Seed ke relation mein 2 features hain. What are the 2 features of the seed? Number 1, Daksh, 1 second, for the seed there is seed color and seed shape. This is for the seed, there is seed color and the seed shape. Seed color and seed shape, 2 characters ho gaye. Seed color mein dominating kya hai, ab aap log jab bhi matar dekhte ho, ek pea dekhte ho na, matar khate hain hum log sare, winters mein waise hi bahut sare mil rahe hain, ek hai uska pod, aisa pura fruit hai na, to fruit ko kholo to uske beech mein se matar ke dane nikle, hum us dane ki baat kar rahe hain, that is we are talking about that seed, okay. Now that seed color that appears to you people, you will say it is green, but it is not green. Here it is not considered as dominant for green. Why? This is because of the color of the peel around that seed. Ek seed lo, uske upar ek patla sa cover hota hai. Us cover ko agar aap light ki taraf karke dekhoge, then you will see it is more commonly on more of the seeds, the color is yellow. Okay? Ye zyadatar log isko confuse kar dete hain. So you should not confuse it. This is not green, the seed color which is green in color, na, वो बहुत ही प्योर ग्रीन कलर के, मतलब हरे रंग के बहुत अच्छे से मटर के कलर नजर आते हैं, एंड दे आर वेरी रेयर, दैट इज अ रिसेसिव फीचर, ओके, राइट।
कमिंग टू द सीड शेप, सीड शेप आप लोगों ने देखी है, यूजली इट इज राउंड, सो मोर फाउंड इन अ, यू कैन से अ पैकेट ऑफ अ 1 kg पीस, अगर आप देखेंगे तो इट इज मोर प्रोडोमिनेंटली राउंड, सो दैट इज अ डोमिनेंट फीचर. एंड द कंप्रेस्ड वंस, कंप्रेस्ड मतलब जो इस तरह से पिचके पड़े होते हैं बिल्कुल ऐसे फ्लैटेंड से, है ना, तो दे आर द रिंकल्ड सीड्स, राइट. सो दीज आर द टू फीचर्स ऑफ द सीड. नाउ नेक्स्ट आर द टू फीचर्स फॉर द पॉड. ओके, सेम इज फॉर पॉड कलर एंड पॉड शेप. पॉड क्या था अभी मैंने बोला, दैट इज अ फ्रूट फ्रॉम वेयर द सीड्स आर ओपनड आउट एंड टेकन आउट. ठीक है, सो दैट इज अ फ्रूट. इस तरह से जो बंद पॉड है उसको खोलेंगे तो मटर निकलेंगे, है ना, तो दैट इज अ पॉड. अब पॉड के करेक्टरिस्टिक्स क्या है, अगर आप 1 kg सीड अपने सॉरी पी परचेज करते हैं, उसमें ज्यादातर आपको कौन सा पॉड कलर नजर आता है, ग्रीन, है ना, येलोइश से व्हाइटिश से बहुत लेस होते हैं उसके अंदर, ज्यादातर ग्रीन होते हैं. सो यहीं पे कंफ्यूजन करते हैं बच्चे, ये ग्रीन ग्रीन येलो येलो, ठीक है, लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा दैट इज फॉर द सीड कलर इट इज डोमिनेटिंग इज येलो, फॉर द पॉड कलर डोमिनेटिंग इज ग्रीन. ओके, राइट. नाउ द नेक्स्ट पॉड शेप, कमिंग टू द नेक्स्ट फीचर, पॉड शेप. शेप कैसी होती है, वो इन्फ्लेटेड होता है इस तरह से फूला हुआ, एंड बहुत कम होते जो ऐसे फ्लैटेंड वाले आते हैं, है ना, सो दिस इज इन्फ्लेटेड इफ इट इज डोमिनेंट, एंड इट इज कंस्ट्रक्टेड इफ इट इज रिसेसिव. कंस्ट्रक्टेड व्हेन रिसेसिव एंड इन्फ्लेटेड व्हेन डोमिनेंट. ओके, गेटिंग. नाउ द नेक्स्ट इज सिक्स्थ फीचर. यू हैव टू राइट 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स, ना, 7 फीचर्स, ठीक है. तो दो फीचर्स अब आएंगे हमारे पास फ्लावर के. सो व्हाट इज दिस फ्लावर कलर, ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड मेनी टाइम्स इन द क्लास विद एग्जांपल्स, दैट इज वॉयलेट इज अ डोमिनेटिंग फीचर एंड वाइट इज अ रिसेसिव फीचर. डन. आफ्टर फ्लावर कलर देयर इज फ्लावर पोजिशन. पोजिशन मीन्स वेयर द फ्लावर इज प्रेजेंट on the plant, on the stem, where is the flower present, it is axial if it is dominant and it is terminal if it is recessive. ab ye kya hota hai, axial and terminal kya hai, axial means it is present within the axis. agar suppose this is the stem of the plant, theek hai, ye stem hai plant ki, so there are present the leaves also along the stem, is tarah se leaves bhi present hai stem ke upar. And from the axil of every leaf, from the axil, axil means उसके बीच में से, ठीक है, base में से, there arises a flower. That is axial condition. Okay, from the axil of each leaf, there arises a flower. So that is an axial condition. Terminal condition कहाँ होती है, जहाँ पे एक पूरा का पूरा stem निकलने के बाद, भले जितने मर्जी उसके ऊपर leaves लगे हों, so this is पूरा का पूरा stem निकलने के बाद just on the terminal position the flower is born, that is called as a terminal position. Okay, so these what we have written are the physical appearances that which we can see, hai na, jo hum dekh sakte. agar aapke samne pea ka plant hai, aap bata paoge ki tall plant kaun sa hai, dwarf plant, theek hai, there is a big difference. theek hai, humne features mein likha bhi tha pea plant kyun select kiya, that is because of the very clear differences, contrast, hai na, to ye contrast jo hai wo bahut clear hai. आप लोग भी नोटिस कर सकते हो, मोस्टली आप लोगों ने किए ही होंगे ये सारे फीचर्स, आपने किए, सिर्फ एक ये और एक ये नहीं आपने देखा होगा, बाकी सब लोग आप लोगों ने देखे होंगे, ठीक है. तो ये सारे फीचर्स जब भी हम लोग ढूंढते हैं, द फीचर्स दैट विच वी सी, विच वी कैन लुक ऑन और विच वी कैन ऑब्जर्व स्पेशली, दीज आर द फिजिकल अपेयरेंसेज और द फिजिकल फीचर्स, है ना. सो फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स जो होते हैं, जब हम उनकी स्टडी करते हैं, फिजिकल फीचर्स की जब हम स्टडी करेंगे, वी कॉल दैट कंडीशन बायोलॉजिकली एज और जेनेटिकली एज फीनोटाइप. वी आर स्टडिंग व्हाट, वी आर स्टडिंग फीनोटाइप, पी एच ई एन ओ, फीनो, पी एच ई एन ओ, व्हाट डू वी स्टडी, दैट इज द फीनोटाइप. सो ऑल दीज थिंग्स विच वी कैन सी फिजिकली, दे आर फीनोटाइप्स. ओके, नाउ नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज योर
जीनोटाइप्स. अब जीनोटाइप क्या है? एज द नेम इज सेइंग जीनो, जीनोटाइप है ना. तो जीन मीन्स द जेनेटिक मेकअप, राइट, द जेनेटिकल सेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर, जो भी हम लोगों ने इसके करेक्टर्स किए हैं उसके बारे में. तो व्हेन वी स्टडी द जेनेटिक कॉन्ट्रीब्यूशन बिकॉज ऑफ विच द करेक्टर इज पॉसिबल, दैट इज वी स्टडी द जेनेटिक मेकअप, वी स्टडी द जीनोटाइप. ठीक है, अब जीनोटाइप बनता कैसे है, मतलब हम लोगों ने लिखना कैसे, कैसे रिप्रेजेंट करना है हमने जीनोटाइप को. तो रिप्रेजेंट द जीनोटाइप, फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो द डोमिनेटिंग फीचर्स. ठीक है, रिसेसिव फीचर्स का कुछ नहीं है इसमें, डोमिनेटिंग फीचर्स पता होने चाहिए जीनोटाइप लिखने के लिए. डोमिनेटिंग फीचर का फर्स्ट अल्फाबेट को पेयर में कैपिटल्स में लिख दोगे तो वो डोमिनेंट फीचर शो हो जाएगा, और अगर इसी अल्फाबेट को पेयर में स्मॉल अल्फाबेट्स में लिख दोगे तो वो रिसेसिव शो हो जाएगा. समझ आ गया? वी आर टू ओनली राइट द फर्स्ट अल्फाबेट. ओके, हमने ड्वार्फ के लिए डी डी नहीं करना, टॉल के लिए अगर वो कैपिटल डी है तो ड्वार्फ के लिए वो स्मॉल डी, डी डी नहीं है. सिर्फ फर्स्ट अल्फाबेट ऑफ अ डोमिनेटिंग फीचर हमने लेना है, राइट इट इन कैपिटल्स और राइट इट इन स्मॉल, बट राइट इट इन पेयर्स. वो क्यों, उसके लिए हम आगे पढ़ेंगे. जो भी मैंने बताए थे कि जितने कंक्लूजन बनाए हैं मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट्स के, वो लॉज ऑफ इनहेरिटेंस की फॉर्म में है, तो वो नेक्स्ट टॉपिक है आपका, वो मैं करवाती हूँ. सो ये क्लियर हुआ पहले फिलहाल. ठीक है, सो राइट ऑल द जीनोटाइप्स ऑफ ऑल दीज फीनोटाइप्स. तो वी विल बी टेकिंग Y कैपिटल. तो यहाँ पे हमने क्या बनाया, कैपिटल Y, कैपिटल Y, एंड फॉर ग्रीन स्मॉल Y, स्मॉल Y, है ना. सिमिलरली दिस इज कैपिटल R, कैपिटल R, फॉर रिंकल स्मॉल R, स्मॉल R, कैपिटल G, कैपिटल G, फॉर येलो स्मॉल G, स्मॉल G, कैपिटल I, कैपिटल I, फॉर कंस्ट्रिक्टेड स्मॉल I, स्मॉल I, है ना. एनी प्रॉब्लम्स टू एनी वन in understanding this? It's very easy. Okay, you must make it in your mind that whenever you are writing the alphabets, you should always write them very clearly. Okay, writing in capital and small doesn't mean ki aap logon ne sirf size difference karna hai. Kai bar bacche kaise likhte hain, jaise ye r's hain, let's say capital r aise likhenge, aur small r ko bhi usi shape mein likhenge, lekin wo small size mein kar dete, which is wrong. Okay, this is totally wrong. Clear? You are to differentiate your capital and the small letters. Okay, properly, right? And the last is axial with capital A, and terminal with small a, small. Done? And it's clear to all. So this is the genotype and the phenotype of the 7 features which were taken by Mendel. Any doubt to anyone till this? I hope you all have listed it out. Have you all written? Shall I proceed further? After this, now what we have to study in the Mendel's laws of inheritance, jo humne padhna hai, that are the crosses. ठीक है, जो उन्होंने steps अभी हम लोगों ने पढ़े थे, that is experimental steps आप लोगों को जो पढ़ाए हुए हैं, उनके हिसाब से हमने crosses बनाने हैं आगे. ठीक है, लेकिन वो crosses बनाने के लिए आपको ये phenotype, genotypes बनाने आने चाहिए. ठीक है, सो नाउ लेट अस मेक द जीनोटाइप्स एंड द फीनोटाइप्स अ फ्यू ऑफ द एग्जांपल्स एंड देन वी विल प्रोसीड टू द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस. ओके, सो फर्स्ट राइट डाउन नाउ द क्वेश्चन फॉर योर फेयर नोटबुक. यू ऑल्सो हैव टू लिस्ट दीज इन द फेयर नोटबुक एज सच. ठीक है, पूरा का पूरा टेबल इसी तरह से आपने बनाना है इन योर फेयर कॉपीज. ओके, गिव द हेडिंग इन लिस्ट द वेरियस कंट्रास्टिंग फीचर्स और द 7 कंट्रास्टिंग फीचर्स ऑफ अ पी प्लांट एंड अलॉन्ग विद देयर फीनोटाइप्स एंड जीनोटाइप्स. दीज टर्म्स आर क्लियर, फीनोटाइप, जीनोटाइप. Done? Any doubt to anyone? Okay. So now the next is, write down the question, the next question. Frame the genotypes or write the genotypes of the following phenotypes. Write the genotypes of the following phenotypes. अब जब ऐसा question आता है ना हमारे पास कि genotypes लिखो phenotypes, following phenotypes के लिए, तो मेंडल ने एक और कंडीशन हमें दी थी जो उनके लॉज ऑफ इनहेरिटेंस में आती है, दैट इज अ हेटरोजाइगस कंडीशन. ठीक है, आई बी एक्सप्लेनिंग इट लेटर आल्सो. बट अगर आपके पास दो जीन्स हैं, सपोजिंग आपको सिर्फ मैं इतना कंसेप्ट अभी समझा देती हूँ, आपके पास दो जीन्स हैं,
एक कैपिटल डी एक स्मॉल डी, आपको बोलेंगे कि प्रोबेबिलिटी ऑफ देयर पेयरिंग क्या है, आप पेयर्स कैसे बना सकते हो। आप एक पेयर बनाओगे जब दोनों आपने कैपिटल डीज ले ली, दूसरा पेयर बनाओगे जब दोनों स्मॉल डीज ले ली, एक तीसरा पेयर भी तो पॉसिबल है कैपिटल डी स्मॉल डी, है ना। सो देयर आर थ्री पेयर्स पॉसिबल फॉर द टू जीन्स विच आर प्रेजेंट, है कि नहीं। तो मेंडल ने ये भी समझाए थे हमें कंसेप्ट, ये सारे कंसेप्ट मेंडल के लॉज में ही आते हैं। तो जब हमारे पास ये फीचर्स कंबाइन करते हैं तो इनका एक एक्सप्रेशन फीचर आता है। जब भी डोमिनेटिंग जीन प्रेजेंट होगी तो वो अपना ही एक्सप्रेशन देती है। तो यहाँ तो दोनों डोमिनेटिंग है, तो यहाँ एक्सप्रेशन क्या आएगा, अभी हमने टेबल बनाया था, दैट इज टॉर, है ना। यहाँ कोई भी डोमिनेटिंग नहीं है तो यहाँ एक्सप्रेशन क्या आएगा, वाह। यहाँ पे एक डोमिनेटिंग तो है कम से कम, तो एक्सप्रेशन क्या आएगा, टॉल ही, ठीक है। सो मींस व्हाट, दैट इज दीज आर द टू पेयर्स दैट विच आर गोइंग टू कोड फॉर द सेम डोमिनेटिंग फीचर। तो अभी जो मैंने आपको क्वेश्चन लिखवाया, व्हाट आर द जीनोटाइप्स और राइट द जीनोटाइप्स ऑफ द फॉलोइंग, अगर आपसे बोलते हैं फॉर द फॉलोइंग फीनोटाइप्स, पहला वाला लिखो दैट इज टॉल प्लांट, ठीक है। टॉल प्लांट के लिए आपको जीनोटाइप लिखने बोल रहे हैं, तो यू विल बी राइटिंग ऑल द पॉसिबिलिटीज विच गिव्स यू द टॉल प्लांट, ओके। सो ऑल द पॉसिबिलिटीज क्या हुई यहाँ पे, एक तो कैपिटल डी का पेयर होगा और दूसरा कैपिटल डी स्मॉल डी का पेयर होगा, दोनों ही बताते हैं ना ये टॉल होगा, ठीक है, राइट। यू हैव टू गिव ऑल द पॉसिबल जीनोटाइप्स, डन, ओके। सेकेंड एग्जाम्पल, वी से वी आर टू गिव द जीनोटाइप फॉर द ड्वार्फ प्लांट, ड्वार्फ पी प्लांट, पी के लिए है ये, सिर्फ पी की बात कर रही हूं मैं। दूसरे किसी का होगा तो आपको बताया जाएगा साथ में, अगर आपको क्वेश्चन बेटा क्रॉस बेसिस में आता है और वो किसी और ऑर्गेनिज्म के क्वेश्चंस पे आता है, मतलब तो किसी और ऑर्गेनिज्म के रिलेटेड, एक मिनट रुक गया, किसी और ऑर्गेनिज्म के अगर रिलेटेड आपको कोई कैरेक्टरिस्टिक देते हैं तो वो बताएंगे कि दिस इज डोमिनेटिंग फीचर और दिस इज रिसेसिव, ओके। हां जी नव्या जी, व्हाट हैपेंड मैम, हम स्मॉल टी क्यों नहीं लेंगे, स्मॉल टी इसका आएगा ना ड्वार्फ का, अभी मैंने बनाया तो वो है सिर्फ इसका ही है, हाँ वो सिर्फ इसका है, हाँ। अभी मैंने क्या बोला कि एक पेयर में अगर एक भी डोमिनेटिंग जीन है ना तो उसने एक्सप्रेशन दे देना, आपको मैंने लिखवाई थी ना डेफिनेशन डोमिनेंट एंड रिसेसिव की, डोमिनेंट क्या होता है, अच्छा मतलब टॉल प्लांट की क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है और ड्वार्फ की क्या क्या हो सकती है, यस। अगर पेयर में एक भी डोमिनेटिंग जीन है दैट इज गोइंग टू एक्सप्रेस इटसेल्फ, है ना, तो लिखा था ना हमने डेफिनेशन में एक्सप्रेसेस, डोमिनेटिंग इज व्हाट एक्सप्रेसेस इटसेल्फ, तो ऐसे वाले में क्या होगा, ये वाले पेयर में बताओ क्या होगा, ये अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, ये अपने आप में सप्रेस हो जाएगा, तो द रिसेसिव गेट्स सप्रेस्ड एंड द डोमिनेटिंग गेट्स एक्सप्रेस्ड, हेंस द ट्रेट विल बी टॉल, ठीक है, एक्सप्रेशन विल बी टॉल, डन। ये तो जब हम बात कर रहे हैं सिंगल करेक्टर की तो सिंपल है, हम लोगों ने इस तरह से लिख दिया, दैट इज वी आर गिविंग वन वन पेयर ऑफ द जीनोटाइप्स, है ना। नाउ व्हाट अबाउट अगर हमें दो फीचर्स एक साथ मिल जाए, साइमल्टेनियस दो फीचर्स मिल जाए, क्वेश्चन आपका वही कॉमन है, राइट द जीनोटाइप्स ऑफ द फॉलोइंग फीनोटाइप्स, एंड लेट्स से द फॉलोइंग फीनोटाइप्स में हमारे पास आता है अ टॉल प्लांट पी प्लांट बेयरिंग वॉयलेट फ्लावर्स, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे दो फीचर्स लगा दिए आपके लिए, दैट इज आई वॉन्ट द जीनोटाइप फॉर टॉल प्लांट हैविंग वॉयलेट फ्लावर्स। अब सेवन फीचर्स में से ये दोनों अलग अलग कैटेगरी के थे ना, अब हमारा जीनोटाइप क्या होगा, पहली कंडीशन हमारी क्या है कि हमने टॉल की सारी पॉसिबिलिटीज लिख देनी, ठीक है। ये कैसे बनाना है, आपने कैपिटल डी एंड कैपिटल डी स्मॉल, ये दो पॉसिबिलिटीज हैं टॉल होने के लिए, है ना। फिर वॉयलेट की क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है, ऐसे कैपिटल वी तो है ही है, प्लस साथ में कैपिटल वी स्मॉल, क्योंकि वो क्या है, एक हेटरोजाइगस पेयर है, ठीक है। हेटरोजाइगस क्या होता है, जिसमें दोनों जीन्स अलग अलग होती है कि नहीं, ठीक है। सो यहाँ पे दो पॉसिबल पेयर्स आ गए हमारे पास, दिस इज टू कोड फॉर टॉल, दिस इज टू कोड फॉर वॉयलेट। अब पॉसिबिलिटी ऑफ अ प्लांट हैविंग टॉल हाइट एंड वॉयलेट फ्लावर्स, उसका जीनोटाइप का आपने चारों पॉसिबल वैरायटीज बतानी होती हैं, तो वो क्या होंगी, फर्स्ट टाइम यू मेक अ पेयर ऑफ कैपिटल डी विद दिस, देन सेकेंड पेयर विद दिस, ठीक है। प्रोबेबिलिटीज बतानी है ना, जैसे आप मैथ्स में करते हो अपनी हेड एंड टेल की या डाइस की, है ना, तो प्रोबेबिलिटी सारी बताते हैं, तो ऐसे ही आपने यहाँ पे सारी प्रोबेबिलिटीज बतानी। सो सेकंड हम इसका पेयर बना देते हैं,
विद कैपिटल वी एज वेल एज कैपिटल वी स्मॉल वी. तो ये क्या है, हमारे पास चारों पॉसिबल पेयर्स आ जाएंगे जो टॉल और वॉयलेट का फिनोटाइप शो करेंगे. ठीक है, अब हमारा आंसर क्या होगा, आंसर मैं इधर लिख रही हूँ. व्हाट विल बी योर आंसर फॉर दिस. आपने फर्स्ट पेयर बनाया कैपिटल डी कैपिटल डी कैपिटल बी कैपिटल, पहले टॉल था तो पहले टॉल का शो करो हमेशा जीनोटाइप, बाद में वॉयलेट लिखा है तो बाद में वॉयलेट का शो करना है, और यहाँ पे जो करेक्टर है उसका पेयर साथ साथ रखना. ठीक है, इनको तोड़ना नहीं है. यहाँ पे आप टी वी टी वी नहीं लिख सकते. ठीक है, कैपिटल टी टी एंड देन कैपिटल बी वी. ओके, फर्स्ट पॉसिबल पेयर. सेकेंड कैपिटल टी टी बी वी का हो गया. सेकेंड पेयर इज दिस कैपिटल टी टी कैपिटल वी स्मॉल वी. दो पेयर्स. ठीक है, थर्ड पेयर क्या है, कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल वी स्मॉल वी. पहले इधर मैंने एरो लगाया, तो दिस इज कैपिटल वी कैपिटल वी. ठीक है, एंड देन कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल वी स्मॉल. अब ये चारों पॉसिबल पेयर्स हैं मेरे पास. इफ यू कैन सी इन ऑल दीज, मैंने अभी क्या बोला था इस एग्जाम्पल में, पेयर में एक भी कैपिटल है तो वो अपना एक्सप्रेशन देगा, मतलब एक भी डोमिनेटिंग है तो एक्सप्रेशन देगा. ये टॉल आ गया, ये वॉयलेट आ गया, यहाँ भी टॉल वॉयलेट टॉल वॉयलेट टॉल वॉयलेट, ऑल हैविंग टॉल एंड वॉयलेट. सो दिस इज अ टॉल प्लांट बेयरिंग द वॉयलेट फ्लावर्स जीनोटाइप्स. पॉसिबल ये हैं, इनमें से होगा कौन सा वो हमें नहीं पता, वो हम आइडेंटिफाई करेंगे बाद में. ठीक है, क्लियर हो गया. ये प्योर डोमिनेंट पेरेंट होगा ना. प्योर डोमिनेंट क्यों होगा, क्योंकि दोनों फीचर्स में दोनों जीन्स डोमिनेटिंग डोमिनेटिंग का पेयर बना रहे. ठीक है जी, डन. आई होप दिस इज क्लियर टू यू ऑल. एनी वन विथ कंफ्यूजन इन दिस पर्टिकुलर पार्ट, ऑल क्लियर, गुड. नाउ इफ आई मैच एनी ऑफ द डोमिनेटिंग पेयर विद अ रिसेसिव पेयर, लेट्स से अ टॉल प्लांट बेयरिंग वाइट फ्लावर्स. ठीक है, एक टॉल प्लांट है लेकिन उसके ऊपर वाइट फ्लावर्स है. अब इसके लिए क्या होगा फिनोटाइप इसका, सॉरी जीनोटाइप क्या होगा. फिनोटाइप तो मैंने दे दिया, टॉल प्लांट बेयरिंग वाइट फ्लावर्स है ना. अब फिर से वही करेंगे हम, टॉल के लिए पहले सारे फीचर पॉसिबल लिख लो, वाइट के लिए सिर्फ एक ही है कि वो पहले ही रिसेसिव फीचर है, सो दैट इज स्मॉल वी है ना. सो पेयरिंग क्या होगी, एक बार ये इसके साथ आ जाएगा, एक बार ये इसके साथ आ जाएगा. सो योर आंसर विल बी, व्हाट इज योर आंसर गोइंग टू बी, कैपिटल टी स्मॉल वी क्योंकि वाइट तो आना ही सिर्फ एक ही पेयर पॉसिबल से है स्मॉल वी से. ठीक है, एंड नेक्स्ट इज कैपिटल टी स्मॉल वी स्मॉल वी. हाँ जी, क्लियर. सो ओनली टू पॉसिबल जीनोटाइप्स फॉर दिस, फोर पॉसिबल जीनोटाइप्स फॉर दिस. इट कैन बी एज मेनी डिपेंडिंग अपॉन, अगर आपसे क्वेश्चन में सिर्फ जीनोटाइप पूछा जाता है तो आप जीनोटाइप वाइज अपना सारी पॉसिबिलिटीज बताओगे जो भी होंगे. ठीक है, यहाँ जैसे चार बन रही है तो चारों के चार लिखेंगे आप, तो पॉसिबिलिटीज आपने सारी देनी है. ठीक है, अगर आपसे सिंपल जीनोटाइप पूछा, अगर कोई स्पेसिफिक कंडीशन के साथ पूछा तो वो बातें अलग है. ठीक है, हाँ जी, इज दिस क्लियर टू ऑल. एनी क्वेश्चन, एनी डाउट टू दिस, anybody having any question, any confusion, this topic is clear, okay, right. So we will be using these characteristic features in the coming questions. ठीक है, जो आप लोगों के पहले तो फिलहाल आपको laws of inheritance करवाए जाएंगे, तो उसके end में आप लोगों को assignment type of questions भी दूंगी मैं, तो कुछ भी features के साथ कैसे भी pairs के बना के आप लोगों को questions जो है वो बनाने को दिए जा सकते हैं. ठीक है, दैट इज वाई आई हैव गिवन यू द कंसेप्ट ऑफ हाउ टू मेक द जीनोटाइप्स. अगर आपको जीनोटाइप्स बनाने आते हैं तो आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, कैसा भी करेक्टर आपको दे दें वो आप लोगों ने क्वेश्चन कर लेना. ठीक है, अगर सिंगल करेक्टर हैं तो कैसे करेंगे, अगर डबल करेक्टर्स हैं तो कैसे करेंगे. क्लियर हो गया. सिंगल करेक्टर्स की जो इनहेरिटेंस पैटर्न हम चेक करते हैं, वी स्टडी इट बाय द मोनोहाइब्रिड क्रॉसेस. ठीक है, जो सिंगल करेक्टर का इनहेरिटेंस पैटर्न चेक किया जाता है, जैसे ये सिंगल करेक्टर डील कर रहे हैं, तो ये मोनो हाइब्रिड क्रॉस आगे आएगा आपको लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में, वहां कराऊंगी. और टू फीचर साइमल्टेनियसली मेक्स अ डाई हाइब्रिड क्रॉस. ठीक है, तो विल बी यूजिंग दीज टर्म्स अगेन इन द कमिंग टॉपिक्स. एनीबडी हैविंग एनी क्वेश्चन एनी कंफ्यूजन टिल दिस, द टाइम इज ऑल्सो ओवर, सो विल बी स्टार्टिंग विद द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस टुमारो. ओके, एनीवन हैविंग एनी क्वेश्चन एनी डाउट इन टुडेज लेक्चर, प्लीज रेज योर हैंड.